दोस्तों मेरी तरह आपके पास भी इस तरह के ग्लास के कंटेनर जैम पिकल कॉफ़ी के इकट्ठे होते ही रहते होंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन्हें फेंकने की बजाय रीयूज किया जाए, बट ये इस तरह से देखने में ठीक नहीं लग रहे थे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे पेंट करके कुछ डेकोरेट किया जाए। और पेंट होने के बाद तो आप देख सकते हैं इनका तो पूरा हुलिया ही बदल गया है। कोई देख के ये नहीं कह सकता कि ये वही पुराने कंटेनर है। अगर आपको ये आइडिया पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर ले, जिससे आगे भी आपको इस तरह की यूजफुल वीडियो को मिस ना कर पाएँ।